नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेगा होम थिएटर में साउंड कम क्यों आता है। तो दोस्तों इस वीडियो में बने रहें। ये होम थिएटर मेरे पास एक रिपेयरिंग होने के लिए आया है। इसमें साउंड बहुत कम आ रहा है दोस्तों, तो वीडियो में बने रहें लास्ट तक। मैं आपको इसमें होम थिएटर में साउंड कहाँ से कम आता है, मैं इसकी पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों इस वीडियो में। तो दोस्तों ये देखिए, इसका सर्किट भी खूब बढ़िया है, बढ़िया तरीके से इसमें मशीनरी लगी हुई है इसकी। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम कहाँ से आती है मैं इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आपको। तो दोस्तों सबसे पहले हमारा काम होता है कि हमारा ट्रांसफार्मर कितने एम्पियर का है, इसमें देखेंगे ये कितने एम्पियर का ट्रांसफार्मर है दोस्तों। दोस्तों इसमें आईसी भी सही है, आईसी भी ख़राब नहीं है। 2050 की आईसी लगी हुई है जो कि बहुत हैवी वोल्ट निकालती हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये फ्यूज लगा हुआ है और इसके एम्पियर हम देख लेंगे दोस्तों, इसमें कितने एम्पियर आ रहे हैं, और वोल्ट भी टेस्ट करेंगे दोस्तों इसके हम। तो दोस्तों मैंने इसके वोल्ट टेस्ट किए तो इसमें वोल्ट थोड़े कम आ रहे हैं और एम्पियर इसमें ये दिखा रहा है 2 एम्पियर। तो हमारा ये ट्रांसफार्मर 2 एम्पियर का है दोस्तों। तो इस 2 एम्पियर का हमारा ट्रांसफार्मर इसमें सही तरीके से काम नहीं करेगा, किसी भाई ने इसमें लगा दिया है। तो ये ट्रांसफार्मर हमारा बढ़िया तरीके से वर्क नहीं करेगा दोस्तों। तो आप इस सीरीज बल्ब में भी देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए बल्ब ज़्यादा ग्लो नहीं कर रहा है ये। तो दोस्तों इसमें एम्पियर कम आ रहे हैं, तो इसके लिए हम इसमें एक नया ट्रांसफार्मर बढ़िया लगा के देखेंगे। ये ट्रांसफार्मर 12012 का लगा हुआ है 2 एम्पियर। तो दोस्तों इसमें हम लगाएंगे 12012 3 एम्पियर का ट्रांसफार्मर। फिर देखेंगे दोस्तों इसका बेस कितना आता है और आवाज़ कितनी आती है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें। मैंने ये निकाल दिया है, अब दूसरा इसमें लगाऊंगा दोस्तों जो मैं नया लेके आया हूँ। तो दोस्तों ये ट्रांसफार्मर मैं लेके आया हूँ, इससे हैवी भी है और इससे वज़न भी ज़्यादा है इसमें। तो दोस्तों 3 एम्पियर का ट्रांसफार्मर है ये देखिए, इससे ज़्यादा है 12012 का ये है ये पर, लेकिन एम्पियर इसमें ज़्यादा है दोस्तों। तो हम इसके फटाफट से कनेक्शन कर लेते हैं दोस्तों। इस जैसे हमने ये निकाला है उसी तरीके से हम इसमें कनेक्शन करेंगे, कोई भी चेंजेस नहीं है दोस्तों। और भी अगर आवाज़ इसे लगाने से नहीं बढ़ी तो मैं इसमें और भी कुछ करूँगा दोस्तों, इस वीडियो में बने रहें। तो दोस्तों इसमें पेच मैंने कस लिए हैं और अब मैं इसका कनेक्शन कर रहा हूँ। जो मैंने उसके तार छुटाए थे उसी तरीके से मैं इसमें लगा देता हूँ। इस पे टेप मार देंगे दोस्तों। मैंने सोल्डर आयरन से ये सोल्ड कर दिया है और इस पर मैं अब टेप मार दूंगा, यानी हमारा एक 220 एसी आएगी इसमें। तो करंट लगने का चांस हो जाता है दोस्तों इसमें। दूसरा भी तार में इसी तरीके से लगा देता हूँ और इसमें टेप लगा दूंगा। तो दोस्तों हमारे एसी के कनेक्शन हो गए हैं और अब हम 12012 जो तार होते हैं उनके कनेक्शन कर रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, ये कनेक्टर है दोस्तों, और आपको साइड के होते हैं वो 12 के होते हैं, जो बीच में होता है वो 0 होता है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कनेक्शन करना दोस्तों। ये देखिए 12 के हमारे ये कनेक्शन इस पर हो चुके हैं। अब बचा हमारा जो 0 वाला है उसे हम लगाएंगे। जो कैपेसिटर लगे हुए हैं उसी जगह पर लगाएंगे दोस्तों हम उसे। आप लाइन भी ट्रेस करके जा सकती है दोस्तों, लाइन ट्रेस करके हमारी कहाँ तक लाइन जा रही है। तो हमें इससे जो कैपेसिटर लगे हुए हैं हमारे जो पैनल में कनेक्शन है उसके उसी पर लगाएंगे दोस्तों यहाँ पर।
यहाँ से हमारा बढ़िया तरीके से ग्राउंड मिल जाता है, तो हमारा बेस भी बढ़िया काम करता है दोस्तों। तो ये हमारा लग चुका है दोस्तों इसमें। अब मैं इसके कनेक्शन कर लेता हूँ, पहले चेक करके देखूँगा कितना बेस आ रहा है इसमें। और बेस कम आएगा तो दोस्तों इसमें मैं और भी कुछ चेंजेस करूँगा। इस वीडियो को छोड़ के ना जाएं दोस्तों, देखते रहें वीडियो को। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि ऐसी नॉलेजफुल वीडियो मेरे इस चैनल पर आती रहती हैं। तो दोस्तों इसे कस लेता हूँ मैं, फिर आपको मैं इसकी टेस्टिंग भी दिखाऊंगा। क्योंकि बेस हमारा इसे नहीं कसेंगे तो बेस बढ़िया तरीके से काम नहीं करेगा और आवाज़ भी सही नहीं आएगी। तो सबसे पहले हम 4-5 पेच इसमें कस के जब मैं आपको टेस्ट करके बताऊंगा। अगर इसमें बेस सही नहीं आया तो दोस्तों मैं ये देखिए मैंने ये कर दिया है। अब मैं इसे चला के दिखाता हूँ। तो इसमें बेस भी बढ़िया आने लग गया है और इसकी आवाज़ भी बढ़िया आ रही है। और आप इसमें ईयरफोन कान में लगा के जब सुने तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया बेहतरीन तरीके से बेस आ रहा है इसमें। और मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।